हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दिस इज़ मलिक। आज जो मैं वीडियो लेके आया हूँ वो है Xiaomi की Mi Band 7 Pro की वीडियो है अनबॉक्सिंग की। इसके दो नाम चल रहे हैं मार्केट में। कुछ जगहों में ये स्मार्ट बैंड 7 Pro कहा जा रहा है, कुछ जगह में Mi Band 7 Pro। सो इट्स जस्ट द मार्केट डिफरेंस। खैर, ये भी ग्लोबली लॉन्च नहीं हुआ, सिर्फ चाइना में लॉन्च हुआ है और पाकिस्तान में भी अभी लॉन्च नहीं हुआ। तो ये Xiaomi की वेबसाइट में आपको नहीं मिलेगा। मैंने एक और शॉप से ख़रीदा है, मुझे 14,500 का मिला है। मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूँगा, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट विद द अनबॉक्सिंग। अनबॉक्स करने से पहले अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब टू द चैनल, और अगर एक लाइक मिल जाएगा तो दैट वुड बी परफेक्ट। सो लेट्स गो एंड स्टार्ट विद द अनबॉक्सिंग। सो अनबॉक्स करने से पहले मैं बॉक्स के बाहर बता देता हूँ जो लिखा हुआ है। फ्रंट पे तो कुछ भी नहीं, सिर्फ नाम लिखा हुआ है। ये इसकी लुक है विच इज़ नाइस, आई लाइक द लुक ऑफ इट, ठीक है। एंड देन वी गो एट द बैक में हमें सारा चाइनीज़ में लिखा हुआ है, जो थोड़ा बहुत मुझे समझ आ रही है, मैं बता देता हूँ। एक डिस्प्ले को अपग्रेड कर दिया इन्होंने AMOLED पे। 100+ एक्सरसाइजेज हैं, इनबिल्ट GPS है, NFC है, एंड 5 ATM जो रेजिस्टेंस होती है वाटर की वो है। एंड विद दैट बैटरी जो है वो 235 mAh है। अच्छा लेट्स स्टार्ट विद द अनबॉक्सिंग। सेवन प्रो में जो आप देख सकते हैं यहाँ टॉप पे इन्होंने मेटालिक फिनिश दिया है विच इज़ नाइस, थोड़ी प्रीमियम फील देती है। एंड लेट मी चेक दिस आउट। ये जल्दी से हम खोलते हैं, लेट्स सी। ओके, काफ़ी स्टडी टाइप है। ओके, ये सारा प्लास्टिक है, एवरीथिंग इज़ प्लास्टिक है। अच्छा, ये आई बिलीव ऐसे कुछ निकलती है। आई थिंक इट विल टेक प्रैक्टिस। खैर, मैं इसे बाद में निकाल के चेक करूँगा। अभी मैं इसे टर्न ऑन करने की कोशिश करता हूँ और कनेक्ट करने की। जस्ट गिव मी 2 मिनट्स। तो मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा। ये पावर बैंक से अपने मैं कनेक्ट करके इतनी देर तक ये चार्ज होती है, तो हम थोड़ी सी इसकी स्पेसिफिकेशन पढ़ लेंगे जल्दी से, ठीक है। आई बिलीव इट शुड स्टार्ट चार्जिंग नाउ। ओके, सो इट्स टर्न ऑन, ठीक है। इट्स 74%, इट्स एक्चुअली ऑलरेडी चार्ज्ड अप। सो मैं इसकी थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन आपको जल्दी से पढ़ के दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद हम कनेक्ट करते हैं। सो इसकी जो डिस्प्ले है वो है 1.64 डिस्प्ले है, जो कि काफ़ी वाइड कर दिया एज़ कम्पेयर टू 7 नॉर्मल जो है। जो 7 पे आती है वो होती है 1.46 डिस्प्ले। और इसकी जो डिस्प्ले के पिक्सल्स हैं वो है 326 पिक्सल्स। रिटाना लेवल के पिक्सल डेंसिटी है, ठीक है। और देखा जाए तो इसमें जो एडवांटेज है वो है इसका GPS बिल्ड इन, ठीक है। इसके अंदर GPS बिल्ड इन उन्होंने डाला हुआ है। जो मेजर इम्प्रूवमेंट, जो सबसे बड़ी इम्प्रूवमेंट इसमें देखी जा रही है वो अभी तक की ये है कि इसके अंदर
ऑटो ब्राइटनेस सेंसर डाला हुआ है कि ये ऑटोमेटिकली ब्राइट हो जाएगी अकॉर्डिंग टू द एनवायरनमेंट। अगर आप बाहर हैं तो ये ज़्यादा ब्राइट हो जाएगी और ख़ुद ब खुद कम हो जाएगी एज़ कम्पेयर टू मी बैंड 7 और 6 में आपको ख़ुद जाके मैनुअली करना पड़ता है। दैट इज़ अ बिग इम्प्रूवमेंट फॉर मी। इसके साथ 180 प्लस इन्होंने डिज़ाइन इसके दिए हैं, जो इसकी लुक होती है फेस लुक, उसके 180 प्लस वॉच फेसेस हैं ऑलरेडी। ठीक है जी, और क्या है इसमें नॉन स्टॉप ब्लड ऑक्सीजन ट्रैकिंग है, जो कि पहले नहीं थी, पहले सिर्फ हार्ट रेट होती थी। सो दिस इज़ नाइस। फिर इसकी जो इनबिल्ट बैटरी है वो है 235 mAh बैटरी, जो कि नॉर्मल यूजेज पे आपको 12 दिन तक चला देगी आराम से, और अगर आप इसे हैवी यूजेज करेंगे तो 6 डेज़। खैर वो मैं अपनी रिव्यू में चेक करके सारा बताऊंगा आपको। और चार्जिंग करने के लिए इसे 1 घंटा लगता है, 1 घंटे में चार्ज हो जाता है फुल। इसकी जो रिटेल प्राइस चल रही है ऑल ओवर द वर्ल्ड वो है $60, पाकिस्तान के यहाँ के तकरीबन 14,500 और 13,000 के बीच में मिल जाएगी आपको, डिपेंडिंग ऑन द सप्लायर। मुझे खैर 14,500 की पड़ी है। सो आई विल ट्राई टू कनेक्ट दिस। ओके गाइस, सो आई एम बैक। मैंने इसे कनेक्ट कर लिया है। कनेक्ट करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ अंदर से क्या है। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी ये इसका नॉर्मल है, जो AMOLED ऑलवेज ऑन वाला डिस्प्ले है, ये वो है। सो आई विल टर्न इट ऑन नाउ। सो ये आप देख सकते हैं अब इसकी आ गई वॉच फेसेस। सो ये इसका बेसिक फेस है। सो ये मैं एक छोटा सा जल्दी से क्विक कंपैरिजन दिखा देता हूँ आपको। ये है मेरे साइड पे, इस साइड पे आप देख सकते हैं मी बैंड 6 है, ये लेफ़्ट हैंड में, ठीक है। और ये है जो न्यू मैंने अभी अनबॉक्स की है। सो यू कैन सी द डिफरेंस, कितनी वाइड, ऑलमोस्ट डबल कह लें। ये 6 है बाय द वे। सो 6 से आई थिंक दिस वन इज़ a good upgrade. Whether to you, I don't think so it's a good upgrade from going to 6 to 7. 7 Pro will be much better. So that's it. ये थी मेरी अनबॉक्सिंग की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो काइंडली लाइक करें और सब्सक्राइब करें। जल्द मैं इंशाल्लाह इसकी रिव्यू की भी एक वीडियो बनाऊंगा। इसे अभी मैं तकरीबन 10 दिन यूज़ करूंगा और उसके बाद इसकी मैं फिर रिव्यू की वीडियो अपलोड करूंगा। एंड आपको जो इसकी अच्छी चीज़ें और जो बुरी नेगेटिव चीज़ें मुझे नज़र आएंगी मैं सारी आपके साथ शेयर करूँगा। Until then, take care, bye bye.